हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो भाई मैं आज जा रहा हूँ अपने बाइक की सर्विस कराने के लिए। अभी आपको दिखा देता हूँ, जो कि बहुत ही ख़राब और गंदी हो चुकी है। 2 महीने से इसकी सर्विस नहीं हुई है। हमने एक पार्क लगा रखा है, अभी इसकी थोड़ी सी रिपेयरिंग सी करनी है। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं अभी क्या है। ये बिल्कुल घर के सामने पार्क है और इसमें खैर अभी घास थोड़ी कम फैली हुई है। जैसे जैसे गर्मी आएंगी ना तो ये अपना फैलती हुई चली, ये पूरे में फैल जाएगी तो ये पूरा ग्रीन ग्रीन हो जाएगा। अभी इसको दिखाता हूँ मैं क्या करना है। इसमें थोड़ा काम है जो, और इसकी है ना ये इसमें एक डॉली बना रखी है, अगर आपको दिखाई दे रही होगी ना ये वाली। ये इसको काट के प्लान करना है बिल्कुल। अभी इसको करते हैं, चलो। तो गाइस अभी हमने इसको काट दिया इस पूरी डॉली को, मैंड को। ये देखा, ये कुछ इस तरह से दिख रही है। अभी इसमें ना पानी वानी डालेंगे तो इससे घास जम जाएगी। अभी जो घास उखड़ी है ना इसमें से, ये रही, इसको हम थोड़े थोड़े सा छोटे छोटे पीस में इसको ऊपर लगा देंगे, ताकि इसमें पानी देंगे फिर ये फैल जाएगी। और जो बाकी बचेगी उसको खाली जगह में लगा देंगे। और गाइस ये पेड़ ना हमने सर्दियों में काट दिया, जब सर्दी स्टार्ट हुई थी इसकी टहनियाँ, क्योंकि अभी नए सिरे से फूटेगा दोबारा से, अंकुरित होगा और फिर बढ़िया हो जाएगा, छाया अच्छी बन जाएगी इसके नीचे। चला दो उधर, स्टूल चला दो। जो घास लगा रखी ना वो नीलगिरी है। एक आती है सिलेक्शन नंबर 1, एक आती है अमेरिकन ब्लू, और ये है नीलगिरी। तो ये नीलगिरी वाली लगवाई है मैंने। तो गैस अभी पानी डाल दिया इसमें, अभी ऐसा हो गया है, अपना काम हो गया कब कंप्लीट। तो गैस अभी चलते हैं बाइक की सर्विस कराने के लिए। चलो। ये देखो बहुत ही गंदी हो रखी है, ना धुलाई हुई है ना सर्विस हुई है, कुछ भी नहीं हुआ है 2 महीने से इसका। बस ये चलते जा रही है, चलते जा रही है। चलो जी, अब चलते हैं, इसको लेके चलते हैं। इसके बाद सुनोगे गंदी आवाज आ रही है। भाई यहाँ पर मेरे बाइक की ट्राई होनी चालू हो गई है, ये भी देखो भाई, कभी चमका दीजिएगा मेरे पास। भाई पॉलिश हो रही है, चमक रही भाई। आज ये हो चुकी है सर्विस। तो भाई अभी अपनी बाइक की सर्विस होके आ गई है फाइनली। अभी जाके थोड़ी अच्छी दिख रही है, बट इसमें भी थोड़ा सा काम रह गया है, जो कि शायद मैं कल कराऊंगा। बाकी इसमें एक इंडिकेटर डलवाना है, इसके ऊपर थोड़ा पेंट छुट रहा है वो करवाना है। टैंकी पे ये छुट रहा है पेंट इसका, इसको करेंगे तो इसको भी दिखाएंगे आपको। तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, और अच्छा लगे तो कोई कमेंट करना। बाय।